So as we were having the conversation, what exactly do you need to know? Hello? Yes, ma'am. What exactly issue you are having? What's the problem you are facing? Actually, ma'am, my desire score is 65, but I have given the test of PT, so I couldn't get my desire score. I only got the 54 score, and which is very unsuitable for me. Okay, as you So see, shown your mocks, you yeah, need I already okay. sent you the We will mock test. discuss blue lines. Okay, I will tell you where you did wrong. I will give you feedbacks on your result. Just give me a minute, I'll share the screen. Ma'am, actually I was just practicing from the website, and the website is fully secured, so I couldn't find any mock or sample to send you or copy any link. It's okay now, we cannot do anything about it. I will just, you shared your blue screens. I will just tell you where you are lacking. You didn't share, yeah, you didn't share any blue lines. So see, if I look at your score, Ma'am, it I was, usually means I confused in the can't read hear order you. I paragraph. can't hear you. Please speak a bit louder. Now it is okay. Yes, you're saying? So, ma'am, I usually confuse in the read order paragraph and the repeat sentences, long-term repeat sentences. Okay, repeat for repeat sentences, you have to write the initials. If you are unable to memorize it, then you have to write the initials. So you should practice by writing initials, and when you speak, you look at the initials, so you will get an idea that what the speaker was basically trying to say. Ma'am, I usually practice with the initials word, and sometimes I feel very difficult to use these words, but now it is okay. But if I got the some patterns, some difficult patterns like 7 seconds, 6 seconds, so this is very trouble for me. I can't just found it very well. Okay, for that you can do it if the sentence is very long. Half of the sentence you should write the initial and half you should try to memorize it. Because you cannot keep in memory the whole sentence. The Ma'am. first half you write it, the initials, and the second half you memorize it. This will be helpful. Okay, ma'am. Sure. I did the same for my case. Okay. And any other question? So you need 65. Okay, listening, you got 58. You know, listening, if you are not able to do repeat sentences properly, this also is causing the deduction in marks in listening part, because repeat sentences has some parts in listening also. And you are talking about the reorder. So reorders, what was your strategy for reorder? My strategy was that I have to just connect these words. Louder, louder. If you're using Master, etc., just remove it. What was the strategy? my strategy was that I have to first recognize the whole paragraph, in which I will given the term of to recognize the first or entire paragraph. Then I have to means connect the both sentences which are interconnected with that one. Okay. Kind of a strategy is right, but you don't know the technique. Actually, you get marks if you get one, at least one pair right. There are four sentences. So, let me show you. There are four sentences. Okay. And these four sentences are basically making three pairs. The first line will be making the pair with the second line with the third line, and the third line with the fourth line. So, the basic technique is to have at least one pair correct. No matter where it is, if AI finds the pair, two lines which are making a correct pair, it will give you a mark. Right? What I mean by pair is, okay, your strategy is right, then when you will start the exam, you will look for the sentence. Like, let's do it one together. Like, practicing, then I will show you what I mean by. Wait, 1 minute, I share the screen with you. Just hold on a second. Hold on a second.
Okay, the screen is visible to you. The screen is visible. Hello. Yes, ma'am. Okay. Now Yes, you ma'am, have it's these visible. four lines, right? You don't need to read. Okay. The first strategy is you have to look for the most simple line. Simple line is basically the beginning line or the title line. You choose it. I'm just telling you. For example, this is the line. You bring it up. Now, once you choose a line, don't touch it because you have chosen this line with really much thought process. आपने बड़ा सोच समझ के इस लाइन को रखा होगा कि जी मुझे ये लग रही है. फिर आपने कोई दूसरी लाइन रखनी है जो कि उसकी कंटिन्यूटी हो. फॉर एग्जाम्पल यही लाइन. तो ये फर्स्ट लाइन, ये लाइन और ये लाइन एक पेयर बना. अगर ये पेयर बिल्कुल ठीक है, आपको एक नंबर मिल जाएगा. ठीक है. फिर मिसाल के तौर पर हमने रीऑर्डर कर लिया है. ठीक है, मैं स्ट्रैटेजी बता रही हूँ कि बेसिकली ये काम क्वेश्चन सॉल्व कैसे होता है. ठीक है, आपने एक पैर बना के छोड़ दिया. अब आपने पीछे ये दो लाइनें बची. इन दो लाइनों, ये तो ऑटोमेटिकली एक पैर बना ली. तो आपको ये पैर अगर ठीक है एक नंबर मिलेगा, ये पैर ठीक है एक नंबर मिलेगा, दो नंबर मिल जाएंगे. हाँ, अगर ये लाइनें कंटिन्यू नहीं बन रही, पैर नहीं बन रही, तो एक -1 से आपको एक नंबर कट जाएगा. तो बेसिक जो कहानी है कि आपने पैर बनाना, वो पैर ठीक होने चाहिए. वो दोनों लाइनें कनेक्ट सिक्वेंस बना रही हो कि एक पैर लाइन बना ली, दूसरी इसकी कंटिन्यूटी होनी चाहिए जैसे आपने. अगर वो पैर बिल्कुल ठीक है, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो किधर है, आपको एक नंबर. बात समझ रहे हो? तो मेन कहानी आपके पैर बनाने की होती है. मिसाल के तौर पर अगर हम इसको सबमिट भी करते हैं, हमने इस पर कोई मेहनत नहीं. ठीक है, आपको कितने मार्क्स मिले? यू डिडंट गेट एनी मार्क्स बिकॉज फोर पेयर बना रहा है 1 से. ठीक है, 1 पेयर बना रहा है. आंसर जो है 4 एंड 1. अच्छा, 4 1 पेयर बना रहा है 4 से. अगर 1 एंड 4 भी ठीक होता हो तो आपको मार्क्स मिल जाते. वो आपको मिला है, मगर हुआ क्या है कि 4 एंड 3 का पेयर है जो कि आपने नहीं बनाया, और 3 एंड 2 का पेयर है जो कि आपने नहीं बनाया. तो उससे क्या हो गया, आपके माइनस वो हो गए, माइनस नेगेटिव में आंसर चले गए. बात समझ रहे हो? बात समझ आई है? यस ठीक है, मैम, चलिए एक क्वेश्चन अब आप करो. मैं आपको समझाई है भाई, क्वेश्चन कोई ईजी सा आपको देते हैं, फिल्टर लगा के कोई इजी सा क्वेश्चन आपको देखते हैं. ये इजी है. ठीक है, ये क्वेश्चन इजी है. इसको हम देख रहे हैं, मैंने आपके सामने रखना. अब आप बताओ, सोचो, 2 मिनट लगाओ. एग्जाम, रियल एग्जाम में इसमें 2 मिनट से ज्यादा नहीं होने चाहिए, मगर अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप टाइम ले लें. इनमें से मुझे पता है कौन सी लाइन है जो पहली होनी चाहिए, जो सबसे सिंपल है, या जो टाइटल लाइन. बड़ा सोच समझ के, जब आप सोच लेंगे, आप उसको एक पोजिशन, फर्स्ट पोजिशन में रख देंगे. उसके बाद आपने हाथ नहीं लगाना, क्योंकि जैसे जैसे आप दूसरी लाइन पढ़ते हो, आपको लगता है नहीं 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 ये पहली लाइन होनी चाहिए. नो, डोंट डू दैट, दैट्स रॉन्ग, दैट्स डेंजरस. चूज वन लाइन. सो व्हिच वन डू यू थिंक? आई हैव फाउंड इट, व्हिच इज द इनिशियल लाइन. 3 4 1 2 हाँ, 3 4 1 2 B412 क्या? means Just the tell me third one one line. will become the One best. line that should be initial. Which the number? Tell me the number. 1, 2, 3, 4. Three. Which? Okay, good. Three. Fine. Now you have chosen it. Don't touch it. को हिलाना नहीं है. Three, four. तो आपको बड़ा सोच समझ के. अब आपको क्या लगता है कौन सी लाइन होनी चाहिए इसकी कंटिन्यूटी में? Four. Four. सो यू हैव मेड वन पेयर. एक पैर बन गया, उसको अब आपने टच ही नहीं करना. डोंट टच इट. आपके पास पीछे दो लाइनें बची. अब आपको इन दो लाइनों पे सोचना है. अब इन दोनों में से कौन सी लाइन आपको लगती है कि जी इनिशियल लाइन होनी चाहिए? टू टू विल बी द थर्ड वन. ओके, सर मुझे लग रहा है ये सीक्वेंस ठीक है. चले आप ही की बात मान लेते हैं. Who should be the? Okay. हालांकि मुझे लग रहा है वो सीक्वेंस जो था वो ठीक था. चलिए हम आप उसको सबमिट करें, सबमिट करते हैं. आपको एक नंबर मिला. एक नंबर कैसे मिला? ठीक है, आपके अब आंसर्स हैं 3 एंड 4. आपने 3 एंड 4 बना दिया. 1 एंड 2 भी पेयर है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो ऊपर है या नीचे है. बट क्योंकि एक नेगेटिव मार्किंग चली गई, क्योंकि 4 एंड 1 एक पेयर होना चाहिए था. तो 3 एंड 4 इज 1 मार्क्स, 1 एंड 2 इज 2 मार्क्स. यू गॉट 2 मार्क्स, बट यू डिडंट हैड द कॉम्बिनेशन ऑफ 4 एंड 1. सो दैट्स व्हाई 2 माइनस 1 गिव्स यू 1.
Main concept is you have to make a pair. Irrespective of the pair point where the pair is, what's the position is, what's the sequence is. At least it should be one complete pair and it will give you marks. If and so in total it is supposed to make three pairs. Teen pair ban rahe hain aapke, three or four or ek pair bana rahe hain, four or one ek pair bana rahe hain, one and two ek pair bana. Three or four आपका बिल्कुल ठीक बन गया था, उसको एक नंबर आपका मिला. वन एंड टू भी आपका बिल्कुल ठीक बन गया था, कोई फर्क नहीं पड़ता. अगर टू आप पहले लिख रहे हो वन, तो ये दो नंबर आपको मिल गए थे. मगर क्योंकि फोर एंड वन का पेयर आपका नहीं बना, तो टू माइनस वन आपको वन मिल गया, तो नेगेटिव मार्किंग की है. तो रीऑर्डर का बेसिकली ये कॉन्सेप्ट, समझ आ गई बात? मैम, इसमें नेगेटिव तो मार्किंग होती है? होती है इसीलिए आपको इसीलिए जो है वो मेन चीज ये है रीऑर्डर पे. कहानी मेन कॉन्सेप्ट स्ट्रैटेजी है. एनीथिंग एल्स? नो मैम, एवरीथिंग इज क्लियर. ओके, व्हाट एल्स यू योर स्कोर्स? ओके, सो इन रीडिंग यू आर सेइंग यू हैव एन इश्यू विथ रीऑर्डर, सो दैट्स व्हाई यू आर नॉट एबल. आल्सो मे बी रीड अलाउड गिव्स यू मार्क्स इन रीडिंग, सो मे बी यू आर हैविंग सम प्रॉब्लम्स देयर. देन स्पीकिंग, योर स्पीकिंग इज आल्सो वीक. हेलो, मैम, हाउ कैन वी गेट एन एक्सेस ऑफ एपी यूनिप? you have to buy it. Ye, this is like upgrade VIP. It's $16, I think so. आप एक दफा खरीद लें, सुकून में आ जाएंगे. प्रैक्टिस करते रहिएगा मैम, पंद्रह आई हैव दिन नो एनी अकाउंट. हाँ, तो ये आप खरीद लें, प्रैक्टिस करें, सुकून में आ जाएंगे. बट मैम, आई हैव नो एनी अकाउंट. रीऑर्डर तो स्कोर्ड नहीं है, रीऑर्डर तो वैसे ही आप प्रैक्टिस कर सकते हैं. अच्छा, आपका चले एक रीड अलाउड कर लेते हैं, लेट्स से आप उसको पढ़ते कैसे, क्योंकि आपके स्पीकिंग में मार्क्स कम है. तो अगर रीड ऑल ठीक नहीं है, तो वो आपको रीडिंग में भी मार्क्स नहीं देगा. ये तो पता है ना, ब्रेक डाउन तो पता है ना. यस मैम, 35 मार्क्स विल बी ट्रांसफरेबल टू द रीडिंग. एग्जैक्टली. अच्छा, इसको पढ़े. पहले प्रिपरेशन करो डायरेक्ट. हाँ, प्रिपेयर करें. हो गया प्रिपेयर? यस मैम, पढ़ें. देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन सैडनेस एंड डिस्ट्रेस. फीलिंग अ बिट एंड सैड और एंग्री इज नॉर्मल इन योर डे टू डे लाइफ एंड कैन बी ट्रिगर्ड बाय अ रेंज ऑफ डिफरेंट थिंग्स. हाउएवर, इफ यू आर फीलिंग इंक्रीजिंगली एंग्री, फ्रस्ट्रेटेड, हेल्पलेस और कंफ्यूज्ड, देन यू मे बी सफरिंग फ्रॉम समथिंग विच रिक्वायर्स अ प्रोफेशनल टू स्टेप इन. आपकी ट्रेन छूट रही है क्या? रियल नो एग्जाम ऐसे नहीं होता. रियल एग्जाम में आप बड़ा नेचुरली पढ़ना पड़ता है. ये ऐप यूनी, ये थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन है ना, ये इनकी ये होती है क्या, स्पीड से पढ़ेंगे आपको नंबर मिलेगा, अगर नॉर्मल पढ़ेंगे उसको नंबर नहीं मिलेगा. ऐसा नहीं है. AI जो है वो उनका बड़ा सोफिस्टिकेटेड है. उसके पास, उसको पता है कि नॉर्मल इंसान कैसे पढ़ता है, उसकी क्या पिच होती है, क्या रेंज, क्या स्पीड होती है. तो इस तरह आपके मार्क्स बिल्कुल नहीं आएंगे. इसको सिंपल इस तरह पढ़ा जाता है. सेकेंडली, जब आप प्रिपेयर करते हो, तो थोड़ा लाउडली विस्पर्स में ये थोड़ा लाउडली किया करें, ताकि आपको पता चले कि आप पढ़ क्या रहे हो और आप कहाँ अटक रहे हो, कौन सा वर्ड है जो आपको समझ नहीं आ रही. क्योंकि जब आप थोड़ा जोर से पढ़ के बोल के पढ़ते हो ना, तो आपको पता चल जाता है कि मेरा कहाँ दम घुटना शुरू हो गया, वेयर आई एम रनिंग आउट ऑफ ब्रेथ. तो इसके थोड़ा, तो आप देखें मैं कैसे प्रिपेयर करती हूँ उसको. देर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन सैडनेस एंड स्ट्रेस. फीलिंग अ बिट सैड और एंग्री इज नॉर्मल इन योर डे टू डे लाइफ एंड यू कैन बी ट्रिगर्ड बाय अ रेंज ऑफ डिफरेंट थिंग्स. हाउएवर, इफ यू आर फीलिंग इंक्रीजिंगली एंग्री, फ्रस्ट्रेटेड, हेल्पलेस और कंफ्यूज, देन यू मे बी सफरिंग फ्रॉम समथिंग विच रिक्वायर्स अ प्रोफेशनल टू स्टेप इन. ये मैंने प्रिपेयर किया, ठीक है, मगर आवाज़ आ रही थी आप. अब हाउ वुड आई रीड इट? देर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन सैडनेस एंड डिस्ट्रेस. फीलिंग अ बिट सैड और एंग्री इज नॉर्मल इन योर डे टू डे लाइफ and can be triggered by a range of different things. However, if you are feeling increasingly angry, frustrated, helpless or confused, then you may be suffering from something which requires a professional to step in. ये तरीका होता है बोलने का. आपको एक एक लफ्ज समझ आ रही है. आपने जिस तरह पढ़ा ना, ये इसको रिकॉर्ड करें, किसी को ना भेजें और वो उससे पूछो उसको समझ आ रही है. बिल्कुल समझ नहीं आएगी.
क्योंकि आपके वर्ड्स क्लियर नहीं है, कई वर्ड आप पूरा नहीं पढ़े हो, आपके पास कोई नेचुरल पॉजेज नहीं है, जो कॉमाज इनको स्टॉप इनको हम नेचुरल पॉजेज कहते हैं, इसके मार्क्स बनते हैं। ये ग्रामर की एक रूल है कि आपने कॉमाज इनको स्टॉप पे पॉज लेना। आप सिंपल से एक्सपेरिमेंट करें, द वे यू रेड इट, उसको रिकॉर्ड करें, किसी को भेजें और पूछें उसको समझ आ रही है कि नहीं आ रही। एक इंसान को नहीं समझ आ रही तो AI कैसे आपकी आवाज़ को पिक करेगा? तो आपका इस वजह से स्पीकिंग में भी मार्क्स गिरे हैं और रीडिंग में भी मार्क्स गिर गए आपके। समझ रहे हैं बात को? ठीक Got it. है, देखिए जैसे कहते हैं ना, फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। द मिनट यू स्टार्ट स्पीकिंग, AI आपके बारे में इंप्रेशन बना देता है कि अच्छा, मेल की आवाज लग रही है, एशियन टोन है, वो इस स्पीड से बोलता है, इस टोन से बोलता है, सब कुछ। तो लोग क्या करते हैं, बात करना शुरू करते हैं स्पीड से, देर थक जाते हैं, तो उनका वो तरीके का चेंज होता रहता है। जब तरीके का चेंज होता है तो AI का फिर यही हो रहा होता है कि जी ये पहले इस टोन में बात कर रहा था, अभी इस तरह का हो गया, तो ये क्या हो गया। तो उस हिसाब से आपके मार्क्स जो है वो फ्लक्चुएट कर जाते हैं। सो द मिनट यू स्टार्ट स्पीकिंग, AI मेक्स एन आइडिया अबाउट यू, और इस हिसाब से वो आपको नंबरिंग मार्किंग करता रहेगा। तो जब आपकी बात ही समझ नहीं आ रही, तो आपका नंबर क्या करेगा? आपकी सबसे बड़ी, देखिए शुरू ही आप गलत कर रहे हो ना। चले आपसे मैं, अगर फिर आपका मैंने मतलब पहले क्वेश्चन से ही अंदाजा लगा लिया कि आप क्या मिस्टेक्स करें। फिर नेक्स्ट है आपका स्कोर जो हम देख रहे थे कि नेक्स्ट आपने कहाँ प्रॉब्लम्स किए। होल्ड ऑन अ सेकंड, अच्छा ऐसे कैसे लिखा था? राइटिंग में भी अभी प्रॉब्लम्स है ना, ऐसे कैसे लिखा था? ऐसे छोड़ दें, समराइज रिटन टेक्स्ट कैसे लिखा था? वर्ल्ड लिमिट 355. और लिमिट की बात तो लिखी हुई थी, 70 होती है वहां पे। आप और कनेक्टर्स भी यूज किए थे मैंने, कौन से कैसे किए, क्या किया? लाइक एंड एंड मोर ओवर और फर्दर मोर. वही गलती है ना। देखिए समराइज रिटन टेक्स्ट में आपने एक सेंटेंस लिखना होता है, उसमें एक ही फुल स्टॉप आता है। मोर ओवर वगैरह फर्दर मोर जो होते हैं ना, ये कभी भी कॉमास के बाद नहीं आते हैं। मोर ओवर फर्दर ओवर इसलिए आ रहा होता है कि एक बात आप कंप्लीट कर लेते हैं, फिर दूसरी बात आपने कहनी होती है, तो मोर ओवर फर्दर देयर फोर वगैरह यूज कर, या हाउ एवर यूज करते हैं। तो लोग अगर आप मोर ओवर यूज कर रहे हो, तो उसके लिए एक फुल स्टॉप उससे पहले आना बहुत जरूरी है। फुल स्टॉप आएगा, मोर ओवर आएगा, कॉमा आएगा, उसके बाद जुमला आएगा। तो ये तो दो फुल अरे स्टॉप इससे हो तो गए। पूरे समरी में 0 आ जाएगा. एग्जैक्टली, तो मोर ओवर फर्दर ओवर तो यूज ही नहीं करना है ना। आप सिंपल एक सेंटेंस उठाएं, नॉर्मल सा सादा सा सैंपल उठाएं, ज्यादातर पैराग्राफ का जो पहला लाइन होती है उसमें ज्यादा इंफॉर्मेशन होती है, और ज्यादातर उस पैराग्राफ की जो लास्ट लाइन होती है उसमें रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन होती है। AI को आपको रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन देना आना चाहिए। मतलब ये कि इतना बड़ा पैराग्राफ है, उसको आपने समराइज करनी है। जैसे आप मूवी देखते हो 3 घंटे की, आप रेलिवेंट रेलिवेंट बातें बताते हो, उसमें भी ऐसा होता है कि 300 वर्ड का वो पूरा पैराग्राफ है, आपने इसमें रेलिवेंट बातें बतानी। आप एक लाइन उठाएंगे, सिंपल कैपिटल लेटर से स्टार्ट करेंगे, सिंपल लाइन रखेंगे, उसमें कॉमा लगाएंगे, फिर दूसरी लाइन उठाएंगे जिसमें रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन दी हुई है, वो पिक कर आप टाइप कर देंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, वर्ड एंड लिखेंगे, और तीसरी लाइन लिखेंगे, और फुल स्टॉप लगा देंगे। वहीं से उठा के आपने नीचे टाइप करनी है, वहीं से आप चेक भी कर लोगे, ना आपकी ग्रामर मिस्टेक आएगी, ना वोकैबुलरी, ना स्पेलिंग मिस्टेक। सिंपल अच्छा मैम, बेसिकली बेसिकली मीन्स मैं जो स्टार्ट करूँ उसमें एक प्रॉपर सेंटेंस उठ रहा हूँ, फिर उसको मीन्स कॉमा से मीन्स जो जहाँ तक वो खत्म होता है वहां पर उसको खत्म करूँ, फिर कॉमा लगा फिर दूसरा स्टार्ट करूँ. जैसे हाँ, ये कनेक्टर्स हैं, तो कोई कनेक्टर बीच में मीन्स यूज नहीं होगा, ये लाइक मोर बस ओवर फादर कनेक्टर की मोर. जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपने सेंटेंस बनाना है, तो कॉमा भी आपको कनेक्ट कर रहा है ना दो तीन सेंटेंसेस को। मोर एवर वेदर ओवर ये इस तरह नहीं यूज होते, करके गए नहीं होगा। अभी एग्जाम्पल आपके सामने लिखी हुई है, देखिए आपके सामने एग्जाम्पल है, मैं माउस दिखाता हूँ। ये जो हाउ एवर लिखा मैं हुआ है, ये क्या प्रैक्टिस भी कॉमा के करता बाद हूँ. लिखा हुआ है? हाउ एवर क्या कॉमा के बाद नहीं लिखा हुआ? फुल स्टॉप के बाद लिखा हुआ? फुल स्टॉप फुल के बाद स्टॉप लिखा हुआ है? के हाँ, ये बाद. हाउ एवर मोर एवर दूसरी बात को पता है। देखिए प्रैक्टिस में क्या होता है, ये जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है ना, ए प्योनी लैंग्वेज, ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, रियल एग्जाम नहीं है, ये आपको नंबर दे देंगे। ये जैसे पायलट होता है ना, वो सिमुलेशन, जहाज उड़ाने से पहले थोड़ी सी सिमुलेशन करता है,
और फिर जो है वो जहाज उड़ाता है। तो ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस काइंड ऑफ सिमुलेशन है, ये डिफरेंट है, रियल एग्जाम्स है, आप इन पे 100% ट्रस्ट नहीं कर सकते। मतलब मैंने प्रैक्टिसेस बहुत किए हैं, स्पेशली समराइज इस पर, समराइज रिटन टेस्ट पे। और मैंने मींस से मुझे पहले ये क्या कहा गया था कि आपको कनेक्टर्स यूज करने, तो मैंने कनेक्टर्स बहुत यूज किए तो मेरे फुल मार्क्स आ रहे थे नहीं, ऐसा आप आपके डिस्पाइट सामने ऑफ ही। एग्जाम्पल, ये सामने ये एग्जाम्पल है ना आपके सामने, ये पैराग्राफ, हाउएवर से पहले फुल स्टॉप है ना, फिर उसके बाद कॉमा है ना, तो ये हाउएवर फर्दरमोर एक बात कंप्लीट हो जाती है, फिर मजीद उस बात को आपने इम्फसाइज करना है या उसके अगेंस्ट जाना है तो उसके लिए ये वर्ड्स यूज होते हैं। क्यों चीजें खुद के लिए कॉम्प्लिकेट करनी है, हाउएवर मोर एवर इस्तेमाल करने का भी तरीका आना चाहिए, ऐसे ही नहीं आप फिक्स करते हो जुमलों में। सिंपल है कि आप सिंपल चीजें रखें, कॉमास लगाएं, दैट्स इट, मेरे फुल मार्क्स आए हैं समराइज रिटन टेस्ट में। चीजें जितनी सिंपल होंगी ना उतनी ही अच्छा है, अगर जितनी कॉम्प्लिकेट करके आप उसको थाली में मिस्टेक सजा के दोगे तो मार्क्स कटेगा। अभी लोग पागल हैं, टेम्पलेट्स टेम्पलेट्स टेम्पलेट्स, भाई मैं बार बार कह रही हूँ तू टेम्पलेट्स की जान छोड़े, सिंपल एक सवाल आपसे पूछ रहा है आप उसको सिंपल जवाब दे दे, बात ही खत्म। क्यों आपने टेम्पलेट्स में पढ़ना, टेम्पलेट्स में जो आंसर चीजें लिखी हुई हैं वो एआई की आंसर्स नहीं है, एआई जो सवाल पूछा है उसको उसके हिसाब से आप उसको जवाब दे दो वो आपको नंबर दे देगा, उसको टेम्पलेट्स नहीं चाहिए, आपकी कहानियां नहीं चाहिए, क्योंकि टेम्पलेट्स के कोई ऐसे वर्ड नहीं है जो उसके सवाल का जवाब हो। अगर एप्पल पे ऐसे लिख रहे हो आप और टेम्पलेट में कोई ऐसा वर्ड है जो एप्पल के बारे में हो, नहीं होता, No. आपने खुद लिखनी होती है। अगर मैं आपको कहूँ अपने बारे में बताओ, क्या आप टेम्पलेट सुनाओगे मुझे बैठ के रट्टा, देर इज अ कॉन्स्पिशियस ट्रेंड इन क्लोज दैट दिस इज हैपनिंग एंड इट इज वेरी बेनिफिशियल, ऐसा नहीं होगा, यू विल डेफिनेटली टेल मी अबाउट योरसेल्फ समथिंग, तीन चार जुमले तो बताओगे ना आप। हमें ऐसे कैसे लिखेंगे मीन्स, अगर हमें कोई पूछा कि राइट एन ऐसे तो मीन्स क्या करें उसके लिए? हर पैराग्राफ में एक लाइन एटलीस्ट टेम्पलेट लिखे हैं जरूर, एटलीस्ट एक या दो लाइन हर पैराग्राफ में उस टॉपिक से रिलेवेंट लिखे। अगर क्लाइमेट चेंज के बारे में तो एक लाइन क्लाइमेट चेंज के बारे में लिख दें, लाइक क्लाइमेट चेंज इज डिटेरेटिंग एवरी ईयर, इट इज नॉट हेल्दी फॉर आर ह्यूमन लिविंग बींग, तो एआई को बताए कि ये सारी हेल्थी और क्लाइमेट चेंज और इन्वायरमेंट ये रेलिवेंट है वोकैबुलरी है, एंड वी शुड ट्राई टू इम्प्रूव द सिचुएशन फॉर नेक्स्ट जनरेशन, तो हमें इन्वायरमेंट को साफ रखना पड़ेगा अगली नस्ल के लिए। तो एआई समझ जाएगा कि ये बातें जो हैं ये की वोकैबुलरी है, जो लफ्ज हैं ये टॉपिक से रेलिवेंट, मगर अगर आप लिखते हो बेनिफिशियल प्रोस्पेरस एडवांटेज ये वो तो वो कहता है कि जी मुझे वोकैबुलरी तो दो कुछ रेलिवेंट, लाइक इफ यू विल टॉक यूर से मैं बॉय हूँ, मैं यहाँ से बिलोंग करता हूँ और मैंने यहाँ यहाँ से पढ़ा हुआ है, तो मुझे समझ आ जाएगी कि हाँ किसी इंसान के बारे में बात हो रही है, बट अगर आप ऐसे ही सुना दोगे तो मैं कहूँगी इसमें कहाँ आगे बारे में कहाँ लिखा। तो एआई सिंपल है, जो एआई उससे मांग रहा है उसको दे दो, इधर उधर की कहानियां नहीं, तो टेम्पलेट में तो होती ही इधर उधर की कहानियां, सिंपल फिर सी लॉजिक सी बात। और टेम्पलेट के भी लिए अपने गूगल इतने पे अल्फाज होते हैं कि असल कहानी लिखने का ना आपके पास टाइम बचता और ना आपको आपके पास स्पेस बचती, टाइम तो आपने टेस्ट इम्पोर्टेंट दिया है है। जी तो मैम आप अपने कितनी मीन्स मार्क्स उठाए? मैंने 80+ each, 88+ each। 80 each, 80+ each, अच्छा 80+ each। तो आपने कोई भी टेम्पलेट फॉलो नहीं किया? मैंने टेम्पलेट के कंटेंट को कम कर दिया, तो मैंने डिटेल लेक्चर में कोई टेम्पलेट यूज नहीं किया, डिस्क्राइब इमेज में कोई टेम्पलेट यूज नहीं किया, समराइज स्पोकन टेक्स्ट में कोई टेम्पलेट नहीं है, समराइज रिटर्न में सिर्फ ऐसे में यूज किया था, उसमें भी मैंने हर पैरा मतलब 5 लाइनें मैंने अपनी लिखी। और कोई सवाल? हेलो, और कोई जी सवाल है? मैम, हम सेशन एंड करें। अगर मुझे कोई भी मीन्स एपीयूनी से कुछ लेना तो मैं वैसे भी नहीं ले सकता क्योंकि मेरा तो कोई भी अकाउंट है ही नहीं। नहीं, आप कुछ कुछ सारे जैसे रीऑर्डर है ना, आप रीऑर्डर प्रैक्टिस कर ले, वो ये पेड नहीं है, जिनके आगे एआई ने लिखा हुआ ना वो तो फ्री है, वो वही आप प्रैक्टिस करें फिलहाल तो, मगर आप क्या कहना चाह रहे हो? नहीं होता है। कोई
मीन्स स्कोर नहीं आता सही से। आ जाएगा प्रैक्टिस के साथ, आता है मेरा अपना आया हुआ है नहीं से, मेरा मतलब मेरा तो पर्सनल एक्सपीरियंस है ना, मैं एक बंदे को वो चीज बताऊंगी ना जहां से मैंने किया है और मैंने सीखा है। जी ओके मैम। आप कोई भी यूज करो, कोई मसला नहीं, मैं ये नहीं कह रही कि ऐप यू नहीं करो, आप लैंग्वेज अकेडमी करो, आप जो भी करो, मुझे ये बताएं वहां जो मॉक करे होते थे वहां पे आपके कितने मार्क्स आते, डिजायर्ड स्कोर आता था? मैंने रिसेंटली मैंने जस्ट एक मॉक टेस्ट दिया था, उसको क्या मीन्स आवाज नहीं आ रही? 10 प्लस। मैंने रिसेंटली मॉक टेस्ट दिया है और उसको 10 डेज हो गए हैं, और उसमें मेरा मेरा डिजायर स्कोर है 65, पर मेरे जो मॉक टेस्ट में स्कोर आया वो सिर्फ 63 है। नहीं, हाँ तो यही तो गलती है ना, जब तक आपके डिजायर्ड स्कोर नहीं आता आप प्रैक्टिस करें। और देखें अगर हम 70 मार्क्स का पेपर करेंगे ना, आपके 60 मार्क्स आएंगे, क्योंकि तो कुछ मिस्टेक्स आप करोगे, कुछ मिस्टेक्स एआई काटेगा, तो आप तब तक प्रैक्टिस करो। अगर डिजायर्ड 65 है तो एटलीस्ट 70 माइंड में रखो, प्लस माइनस आपके एड +5 या -5 आपके ऊपर नीचे हो जाता है, क्योंकि आपको लग रहा होता है कि आप पेपर बड़ा अच्छा करके आओगे, आपकी गलतियाँ होती हैं, तो आप एटलीस्ट 70 अपनी माइंड में रखोगे तो 65 आएंगे। थोड़ी सी गलती की गुंजाइश तो रखो, तो 63 पे जी जाके आप क्योंकि मैम, आ गए, दैट इज रॉन्ग। चलिए जी मैम, ठीक है, अब हम एंड करें सेशन। फॉर सपोज मैम, मीन्स अगर मुझे आवाज नहीं, कोई भी मीन्स अगर मैम मुझे कोई भी मीन्स स्पीकिंग के लिए नीड हो आपकी, तो मैं मीन्स क्लास ले सकता हूँ बाय चार्जेस? हाँ आप अलग अलग मॉड्यूल्स की भी ले सकते हो, जरूरी नहीं है क्या पूरा पैकेज, तो मीन्स चार्जेस कितनी होती है? वो फिर मैं आपको बता देती हूँ, देख लेते हैं ना ओके आपको कितनी नीड है क्या है, मैं जी मैम, फिर चलो उस मैं आपको बता देती हूँ। ठीक है, पहले आप ओके वो श्योर खरीदें, क्योंकि अगर आपने लेना है तो आपको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी। ओके ओके थैंक यू।